بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز طلبة الكرام، امید کرتا ہوں احباب خیر سے ہوں گے. انشاءاللہ آج ہم تفسیر جلالین کے درس نمبر 39 میں سپارہ نمبر 16 سے سورہ طٰہٰ کی منتخب کردہ آیات 54 سے لے کر 58 تک پڑھیں گے، جن میں کلام باری تعالی و کلام مفسر کا ترجمہ ہوگا، ربط و تعلق آیات کو بیان کیا جائے گا، تفسیری اغراض کی تشریح و توضیح ہوگی. تو آئیے بڑھتے ہیں طلبہ کرام بلا تاخیر اپنے آج کے درس کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب تعالی نے ارشاد فرمایا، قلوا ورعوا انعامکم ان فی ذالک لآیات لأولی النہا. آئیے طلبہ کرام سب سے پہلے ان آیات مقدسہ کا ماقبل آیات کے ساتھ ربط اور تعلق جانتے ہیں. تو مفسرین کرام ان آیات کا ماقبل آیات کے ساتھ پہلا تعلق کچھ یوں بیان کرتے ہیں کہ پچھلی آیات میں فرعون کا ایک سوال کہ تمہارا رب کون ہے، اور اس کا جواب موسیٰ علیہ السلام کی طرف سے مذکور ہوا. ان آیات میں باری تعالیٰ کی ربوبیت اور پرورش عامہ کی شان کا ذکر ہو رہا ہے. دوسرا تعلق ان آیات کا ماقبل آیات کے ساتھ مفسرین کرام کچھ یوں بیان فرماتے ہیں کہ پچھلی آیات میں حضرت موسیٰ اور فرعون کی سوال و جواب والی گفتگو کا ذکر ہوا، جس میں بتایا گیا کہ حضرت موسیٰ نے فرعون کی ہر سوالیہ بات کا نہایت شاندار اور بادلائل جواب دیا. اب ان آیات میں بتایا جا رہا ہے کہ فرعون نے باوجود لاجواب ہونے اور معجزات و نشان قدرت دیکھنے کے، پھر بھی نہایت ہٹ درمی سے ہر چیز کو جھٹلا دیا اور ماننے سے انکار کر دیا. تیسرا تعلق ان آیات کا ماقبل آیات کے ساتھ مفسرین کرام کچھ یوں بیان فرماتے ہیں کہ پچھلی آیات میں حضرت موسیٰ کا ایک وعظ مذکور ہے، جس میں آپ نے فرعون کو نصیحت کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کا تعارف کروایا کہ رب وہ ہے جس نے تمام مخلوق کو ان کی مختلف شکلوں پر پیدا کیا. اب ان آیات میں مخلوق کے انجام و اختتام کا ذکر ہو رہا ہے، اور بتایا گیا کہ اے فرعون، تو رب نہیں، تو بھی ایک ادنا سی مخلوق ہے، تیرا بھی حشر یہی ہونا ہے، لہٰذا تیرے لیے بہتر یہ ہے کہ تو اپنے دعوی ربوبیت سے رجوع کر لے. آئیے طلبہ کرام ربط و تعلق آیات کے بعد بڑھتے ہیں آج کے درس کے ترجمہ کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قلوا منها ورعوا انعامکم. خود بھی کھاؤ اس سے، ورعوا انعامکم، اور اپنے جانوروں کو بھی کھلاؤ. بتا رہے ہیں کہ انعام یہ جمع ہے نعم کی، اور نعم اونٹوں کو، گائیوں کو اور بکریوں کو کہا جاتا ہے. یقالو ایک جملہ بولا جاتا ہے عرب میں، راعت الانعام ورعیتها، جانور چر گئے اور میں نے چرایا. والامر للاباحۃ وتذکیر النعمہ. یہ جو قلو والا امر اور راعو جو صیغے امر استعمال ہوئے ہیں، یہ اپنے مجازی معنی اباحت کے معنی میں ہے، اور تذکیر نعمت کے لیے ذکر کیا گیا. رب تعالیٰ اپنی نعمتوں کا اظہار فرما رہا ہے. والجملۃ حال من ضمیر. یہ سارا جملہ قلوا ورعوا انعامکم، یہ اخرجنا کی ضمیر سے حال واقع ہو رہا ہے. گویا عبارت کچھ یوں بنے گی، ای مبیحین لکم الاکل ورع الانعام، یعنی تمہارے لیے
खाने को और जानवरों के चराने को मुबाह करने वाले हैं। इन फी ज़ालिका अल मज़कूर मिन्ना ला आयातिल इबर लिउलिन्नुहा ले अस्हाबिल उकूल। ये पीछे जितनी भी चीज़ें जिक्र की गई हैं इन सब चीज़ों में ला आयातिन निशानियां हैं, ला इबरन इबरत वाली, लिउलिन्नुहा अकल वालों के लिए, लिए अस्हाबिल उकूल अकल रखने वालों के लिए। बता रहे हैं कि नुहा जो है ये नुहया की जमा है, जैसे गुरफ ये गुरफा की जमा है। सुम्मिया बिहिल अकल, नुहा से मुराद अकल क्यों लिया गया है? तो इसका जवाब ये देते हैं, चूंकि अकल अपने साहिब को गलत काम के इर्तिकाब से रोकती है, इसलिए इसे नुहा से ताबीर कर दिया गया। मिनहा, और इसी से है, यानी इसी मट्टी से, इसी जमीन से। खलकनाकुम, हमने तुम्हें पैदा किया। बेखल्कि अबीकुम आदम मिन्हा, तुम्हारे बाप आदम को इसी मट्टी से हमने पैदा किया है। वफीहा नुईदुकुम, और इसी में हम तुम्हें दोबारा लौटाएंगे। मकबूरीन बादल मौत, यानी मौत के बाद तुम इसी में दफन किए जाओगे। व मिन्हा, और इसी से। नुखरिजुकुम, हम निकालेंगे तुम्हें। इंदल बासी, बास के वक्त, यानी मौत के बाद जो उठना है कियामत वाले दिन। तारतन उखरा, मर्रतन दूसरी दफा हम तुम्हें निकाल लेंगे। कमा अखरजनाकुम, जैसे हमने तुम्हें निकाला। इंदा इब्तिदाई खल्किकुम, तुम्हारी इब्तिदाई तखलीक के वक्त। वलकद, और अलबत्ता तहकीक। अरैनाहु, हमने दिखा दिया उसे। अई अब सरना फिरौना, यानी फिरौन को हमने दिखा दिया। आयातिना कुल्लहा, हमारी तमाम निशानियां, यानी नौ निशानियां दिखाई। फकज्जब बिहा, उसने सब की सब जुटला दी। व ज़अमा अन्नहा सिहरुन, और उसने गुमान किया ये जादू है। व अबा, और उसने इनकार कर दिया। अन युवाहिद अल्लाह ताला, रब ताला की वहदानियत का। काला, कहने लगा। अजितना लितुखरिजना मिन अर्दिना मिस्र व यकून लकल मिल्क फीहा बिसिहरिका या मूसा। ए मूसा, क्या तू हमारे पास इसलिए आया है कि तू हमें हमारी जमीन मिस्र से निकाल दे इस जादू के जरिए, और यहाँ की बादशाही और हुकूमत तुझे मिल जाए और तू यहाँ पर बादशाही करे। फलाना अतियन्नका, अलबत्ता जरूर भी जरूर हम लाएंगे तेरे पास। बिसिहरिम मिसली ही, इसी की मिसल जादू। जो आरिदुहू, जो इसका मुकाबला करेगा। फजाल बैनना व बैनका मौईदन, बस तुम्हारे लिए ये है कि तुम हमारे और अपने दरमियान एक वक्त मुकर्रर कर लो। लिज़ालिका, इस मुकाबले के लिए। ला नुखलिफुहू, हम उसकी मुखालफत नहीं करेंगे। नहनु, हम वला अंता, और ना आप। मकानन, और वक्त ऐसा मुकर्रर करो। किस जगह के लिए? मकानन सुवा, ऐसी जगह मुकर्रर कर लेना जो दोनों को बराबर हो। बता रहे हैं कि मकानन ये हरफे जर के हजफ करने की वजह से मंसूब है, यानी मंसूब बिनज़ाइल खाफिज है। यहाँ हरफे जर फी मजकूर था। बिकसरी अव्वली ही व दम्मी ही, बता रहे हैं कि सुवा ये सीन के जम्मा के साथ भी है और सीन के कसरा के साथ भी है। अई वसतन, यानी ऐसा मकान मुतय्यन कर लो, ऐसी जगह मुतय्यन कर लो। यस्तवी इलैही मुसाफतुल जाई मिन अत्तरफैन, कि दोनों को आना उस जगह के लिए उन दोनों को एक जितनी ही मुसाफत हो, किसी की मुसाफत कम या ज्यादा ना हो। तो ऐसी जगह तुम मुकर्रर कर लो और दिन भी मुकर्रर कर लो, तो फिर हम भी आएंगे, तुम भी आ जाना, तो फिर तुम्हारे जादू के साथ हम अपने जादू का मुकाबला करवाएंगे। आइए तलबाए किराम, तर्जमा के बाद बढ़ते हैं आज के दर्स की तशरीह व तौदीह की तरफ। यहाँ से बता रहे हैं कि रब ताला ने इरशाद फरमाया, कुलू वरऊ अनआमकुम इन फी ज़ालिक लआयातिल उलिन्नुहा। और रब ताला फरमाता है, ऐ मेरे बंदो, खूब खाओ और अपने जानवरों को भी खिलाओ, इससे हर तरह का फल फ्रूट और बीज सब्जी तरकारी, यानी जो कुछ भी ज़मीन पैदा करती है, हलाल चीज़ें जितनी भी हैं,
वो तुम इसमें से खा सकते हो, तुम्हें किसी किस्म की कोई रोक टोक नहीं है। तो रब ताला ने पूरी ज़मीन के ऊपर अपने बंदों को इख्तियारात अता फरमा दिए, और ये जो अम्र दिया जा रहा है, वरअऊ अनआमकुम, और कुलू जो है ये अम्र इबाहत के लिए है, और रब ताला अपनी नेमतों का जिक्र फरमा रहा है। तो मुफस्सिरीन किराम लिखते हैं कि ज़मीनी पैदावार से इंसानों को 6 किस्म के मुनाफे जो हैं वो मुयस्सर होते हैं। खेती बागात लकड़ी का मुनाफा मिलता है, मशरूबात यानी हर किस्म का पानी, दरियाई, नहरी या बारिशी हो। तीसरे नंबर पे मादनियात यानी धात, कोयला, तेल वगैरह। और चौथे नंबर पे जवाहरात तो जेवरात, और पांचवें नंबर पे हुजूरात यानी ईंट, पत्थर, रेत और तामीराती अशिया। और छठे नंबर पे जिबाली और पहाड़ी। ये सब जितने भी मुनाफे हैं ये इंसान को इस ज़मीन से मिलते हैं। ये सब कुछ रब ताला ने इंसानों के लिए पैदा फरमाया है। अगर ए इंसानों तुम ना होते तो ये ज़मीनों आसमान और जानवर भी ना होते। तो गोया तो अमर है ये इस्तेहबाबी है। बेशक इन तमाम आसमानी ज़मीनी अशियाए आलम में अलबत्ता यकीनन बड़ी बड़ी सबूत रबूबियत के दलाइल और निशानात मौजूद हैं, जो जुबान हाल से पुकार पुकार कर अकल सलीम वालों को कह रहे हैं कि ए इंसानों, तुम सब का रब फकत अल्लाह ही है और वो ही एक है। यानी ये सारी चीज़ें यहाँ पर निशानियाँ हैं और इबरत आमेज निशानियाँ हैं। इन सब चीज़ों के अंदर जितनी चीज़ें रब ताला ने इस ज़मीन के अंदर रखी हैं, और जितना जिक्र इससे पहले भी कर दिया जा चुका है, इस सब में अहले अकल के लिए बड़ी इबरत अमेज़ निशानियां हैं। नुहा के हवाले से जिक्र कर रहे हैं कि ये नुहया की जमा है, और जैसे गुरफा की जमा गुरफ आती है, नुहा को अकल के साथ ताबीर किया गया, अकल को नुहा का नाम दिया गया, क्योंकि अकल जो है ये अकलमंदों को और अपने साहिबीन को इर्तिकाबे कबाइह यानी बुरे कामों से रोकती है, इसे इसलिए नुहा कह दिया। आगे बता रहे हैं कि इसी जमीन से हमने तुम्हें निकाला, तो मिनहा खलकनाकुम के अंदर मुफस्सिरीन किराम कुछ यूं फरमाते हैं, मिनहा खलकनाकुम के अंदर दो सूरतें बयान करते हैं कि एक दुनिया के पहले रसूल हज़रत आदम अलैहि सलाम को मिट्टी से बनाया, मिट्टी को पानी से गूंदा, आग से सुखाया और हवा से ज़िंदा किया, नूर के ज़रिए महफूज फरमाया। यही 4 अनासिर इंसान की बका के लिए आज तक हर इंसान में हैं। और दूसरी सूरत ये बयान करते हैं कि ज़मीन से ग़िज़ा, ग़िज़ा से नुतफ़ा और नुतफ़े से लोथड़ा और गोश्त पोस्त की हड्डी, फिर बच्चा, फिर मौलूद। तो ये दो सूरतें खलकनाकुम के अंदर बयान फरमाते हैं। आगे फरमाते हैं कि फी हा नुईदुकुम, और इसी में तुम मरने के बाद दफन किए जाओगे। तो इस हवाले से भी उलमाए किराम जो हैं वो इसकी नुईदुकुम की भी दो कैफियतें बयान करते हैं, कि एक कैफियत सिर्फ अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम के लिए और उनके तुफैल और इत्तेबा के सदका सहाबा किराम और खालिया और उलमा को, वो ये कि कब्र सिर्फ ज़र्फ़ मकानी और रिहाइश का बन जाएगी। और दूसरी सूरत यह है कि ये ज़मीनी कब्र दोबारा मुर्दे का मादन बन जाएगी और वो जिस्म बिल्कुल मट्टी हो जाएगा। ये आवाम नेको बद, काफिरों, मोमिन, फासिक की कैफियत होगी। और आगे नुखरिजु उनके हवाले से जिक्र करते हैं कि और इसी ज़मीन से हम तुम्हें दूसरी मर्तबा बास के वक्त निकालेंगे, जैसे हमने तुम्हें इब्तदाई तख्लीक के वक्त निकाला था। तो इसमें 3 अकवाल हैं। पहला कौल यह है कि दोबारा जिंदा होना मुराद है, अगरचे कब्र के अंदर ही रहे। दूसरा कौल यह है कि इनाम जन्नत या अजाब कब्र वाली वाला मिसाली जिस्म मुराद है। तीसरा कौल यह है कि खुरूज महशर मुराद है। वलकद अरैनाहू, और अलबत्ता तहकीक हमने फिरौन को अपनी 9 निशानियां दिखाई, उसने फिर भी इनको जुटला दिया और गुमान किया कि यह जादू है, और उसने रब ताला की वहदानियत का इनकार कर दिया।
वो इन सारी चीज़ों को देख के मानता था, लेकिन अपने जाहो जलाल की वजह से और अपने गुस्सा व तकब्बुर की वजह से उसने इस सब चीज़ों का इनकार कर दिया और उसने इन मोजज़ात को जुटला दिया और ईमान लाने, कुफर छोड़ने से इनकार कर बैठा। और उसने ये समझा कि ये सारे के सारे जादू हैं। तो हज़रत मूसा अलैहि सलातु वसलाम और हज़रत हारून अलैहि सलातु वसलाम ने जब उसके पास गए तो फिरौन को 10 आयात यानी 10 निशानियां दिखाई थी। पहली मुलाकात में तकरीरी और सिर्फ आसा का मोजज़ा दिखाया था, दूसरी में आसा और यदे बैदा का, और तीसरी मुकाबले वाली मुलाकात में आसा यदे बैदा, फिर वक्तन फवक्तन हवा का तूफान, मकड़ियों का हमला, जुओं की भरमार और मेंढकों की कसरत, हर शय को खाने पानी का खून बन जाना, ये चीज़ें हर चीज़ में कसरत पैदा होती थी। और 9वें नंबर पे जो निशानी दिखाई वो कहत, इस तरह के हर गल्ला फल फ्रूट और घरेलू पालतू जानवर मरते और ख़त्म होते चले गए। गोया 9 निशानियां फिरौन को दिखाई गई, बावजूद इसके उसने तमाम निशानियों से इनकार कर दिया और कहने लगा, काला अजितना लितुखरिजना मिन अर्दिना बिसहरिका या मूसा, ए मूसा हमसे गायब और इतनी मुद्दत रोपोश रहकर जादूगरी सीखता रहा है और अब तू अपने इस शोबदेबाजी के जरिए और जादू के जरिए हमें इस मुल्क से, हमारी जमीन से निकालना चाहता है और खुद तू हुकूमत का तलबगार बन गया है। बस अब उसने किया क्या, कहने लगा, अपने लोगों से कहने लगा, ऐ लोगो, ऐ मेरी कौम वालो, तुम सब की भलाई के लिए मैं इससे पूरी तरह फैसला कुन और दो टोक मुकाबला चाहता हूँ। फला नातियन्नक बिसहरिन मिसली ही, हम भी इस तुम्हारे पास इसी की मिसल जादू लेकर आएंगे जो इसका मुकाबला करेगा। अब आगे क्या कहा, फजाल बैनना व बैनक मौइदा, हम तुम्हें ही इख्तियार देते हैं कि तुम ही ये दो काम कर लो, एक तो दिन मुकर्रर कर लो और दूसरा जगह भी मुकर्रर कर लो अपने दरमियान, और फिर ना तुम उसके खिलाफ वर्जी करना ना हम उसके खिलाफ वर्जी करेंगे, मैदानी जगह हो खुद ही मुकर्रर कर लेना, बस इतना ख्याल रहे कि वो दोनों से ज्यादा दूर ना हो, छोटी ना हो और ऊंची या नीची ना हो, बल्कि कहीं करीब ही बहुत वसी और हमवार मैदान हो ताकि तमाम और दूर और नजदीक वाले बयक वक्त बहुत अच्छी तरह साफ तरीके से देख सकें। अब ये जो फिरौन ने हज़रत मूसा अलैहि सलातु वसलाम को चैलेंज किया था कि तुम ही जगह मुकर्रर करो और तुम ही वो दिन मुकर्रर कर लो, ये उलमाए किराम फरमाते हैं कि इसकी कुछ वजूह थी। एक तो उसने अपने ज़ौफ़ कल्बी और मोजज़ों की घबराहट और मूसा अलैहिस्सलाम के खुदा और रोब की वजह से ऐसा कह दिया था। दूसरे नंबर पे कि अपने मर्तबे का तकब्बुर करते हुए कि कोई हमें परवाह नहीं, तुम ना भाग जाना, तो इसलिए उसने हज़रत मूसा को ये चैलेंज कर दिया था। और तीसरे नंबर पे कि कौम पर रोब डालने के लिए उसने ऐसा कहा था, या फिर ये देखने के लिए उसने कहा था कि अगर इतनी मुद्दत देता है इस मुकाबले के लिए कि जो ज्यादा हो, तो गोया ये जादू ही होगा, जादू के लिए तैयारी की जरूरत होती है, और अगर फिलफौर मुद्दत देता है तो फिर ये मोजज़ा होगा, उसके लिए तैयारी की जरूरत नहीं होती।